कक्षा 10वीं के जनरल इंग्लिश की क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, इसके पहले के प्रीवियस वीडियो में हमने आपके टेक्सचुअल पार्ट के लेसन नंबर 5 द स्नीज उसका एक्सप्लेनेशन समझा था, उसका अर्थ समझा था और आज हम करने जा रहे हैं उसके क्वेश्चन आंसर। इसको लिखा है एंटोन चेखोव ने। मैं बार बार ये राइटर्स के नेम आपको इसलिए देती हूँ ताकि इनके नाम आपको अच्छे से याद हो जाए। चलिए चलते हैं क्वेश्चन आंसर। ए पोर्शन, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। नीचे दिए हुए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 1, हु वॉज शेरविकॉफ? शेरविकॉफ कौन था? आंसर, शेरविकॉफ वॉज अ माइनर ऑफिशियल। शेरविकॉफ जो एक छोटा अधिकारी था। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाट वॉज शेरविकॉफ डूइंग इन द ओपेरा हाउस? शेरविकॉफ उस ओपेरा हाउस में क्या कर रहा था? आंसर, ही वॉज वॉचिंग अ फेमस ओपेरा। वो वहां पर एक बहुत प्रसिद्ध नाट्य, बहुत प्रसिद्ध जो हुआ था, आप सबको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा। तो शेरविकॉफ ने क्या कर दिया था? छींक दिया था। क्वेश्चन नंबर 4, व्हाई डिड शेरविकॉफ फेल्ट अशेम्ड? शेरविकॉफ को शर्म क्यों आई या वो शर्मसार क्यों हुआ? आंसर देखें, शेरविकॉफ फेल्ट अशेम्ड बिकॉज ही स्नीज्ड ऑन एन बूढ़े व्यक्ति पर छींक दिया था। अगला देखें, क्वेश्चन नंबर 5, हु वॉज द पर्सन ऑन हुम शेरविकॉफ स्नीज्ड? वो व्यक्ति कौन था जिस पर शेरविकॉफ ने छींक दिया था? आंसर देखें, ही वॉज जनरल ब्रिजलॉफ ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ हाईवेज। वो जनरल ब्रिजलॉफ थे जो कि सड़कों के मुख्य अधिकारी थे। क्वेश्चन नंबर 6 देखें, व्हाट डिड शेरविकॉफ थिंक आफ्टर स्नीजिंग? शेरविकॉफ जब छींक चुका था उसके बाद उसने क्या सोचा? आंसर देखें बच्चों, शेरविकॉफ थॉट आई स्नीज्ड ऑन हिम, he is not my chief, but still it was awkward, I must apologize. शेरविकॉफ ने सोचा कि मैंने उन पर छींक दिया, जो कि मेरी बहुत बड़ी गलती नहीं है और वो मेरे कोई बहुत बड़े अधिकारी नहीं है, लेकिन मुझे शर्म लग रही है और मुझे उनसे क्षमा मांगना चाहिए, मुझे उनसे माफी मांगना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखें, व्हाट डिड शेरविकॉफ्स वाइफ एडवाइज हिम? शेरविकॉफ की जो पत्नी थी उसने शेरविकॉफ को क्या सलाह दी? आंसर देखें, शी एडवाइज्ड हिम टू गो एंड अपोलोजाइज, ही डजंट नो हाउ टू बिहेव इन सोसाइटी। की पत्नी ने कहा कि तुमको उसके पास जाना चाहिए और उससे क्षमा मांगना चाहिए, माफी मांगना चाहिए, क्योंकि उसको ऐसा सोच सकता है कि ये ना पता हो कि समाज में किस प्रकार का व्यवहार किया जाता है। अब इसका बी पार्ट देखें बच्चों। ए पार्ट 1 और 2 सेंटेंसेस का था और बी पार्ट जो है वो 3 और 4 सेंटेंसेस का रहता है और ये लगभग 4 मार्क्स के क्वेश्चन आंसर में आता है। इसके आंसर थोड़ी लेंथी रहते हैं, लेकिन आप लाइन बाय लाइन यदि लर्न करेंगे तो ये बहुत अच्छे से आपको लर्न हो जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 1 देखें, यहाँ एक्स स्मॉल लेटर से है तो आप इसको कैपिटल कर लीजिएगा। हाउ डिड शेरविकॉफ एपोलोजाइज इन द ऑफिस? हाउ डिड द जनरल रिएक्ट? शेरविकॉफ ने जब ऑफिस में जाके क्षमा मांगी तो जनरल ने कैसा प्रतिक्रिया व्यक्त की? जनरल ने उसके साथ क्या रिएक्शंस दिए? आंसर देखें, शेरविकॉफ रीच्ड जनरल्स ऑफिस, ही वाज बिजी इन लिसनिंग टू द पिटिशनर्स, व्हेन ही बिकम फ्री ही रेज्ड हिज आईज टू शेरविकॉफ। अब क्या हुआ, शेरविकॉफ जब जनरल के ऑफिस में पहुंचा, उसके कार्यालय में पहुंचा, तो उसने देखा कि जो जनरल था वो निवेदनकर्ताओं और याचिकाकर्ताओं के बीच में उनकी क्या सुन रहा था, उनकी बातें सुन रहा था और उनमें व्यस्त था। जब वो फ्री हुआ तो उसने क्या किया, अपनी आंखें उठा के किसकी ओर देखा? शेरविकॉफ की तरफ देखा। क्वेश्चन नंबर 2, व्हाई डिड शेरविकॉफ डाई?
शेरविकॉफ क्यों मर गया? आंसर, द जनरल बिकम वेरी एंगर when he saw Servikov again asking for pardon. He became irritated. He asked him to get out. This shocked Servikov and he died. अब क्या हुआ, आप लोगों ने जैसा कि स्टोरी में समझा है, मैंने बार बार आपको समझाया कि शेरविकॉफ क्या होता है, उसको इतनी शर्म लगती है कि वो क्या करता है, बार बार जनरल के पास फॉरगिवनेस यानी क्षमा मांगने के लिए जाता रहता है। तो जब शेरविकॉफ उसके पास दोबारा क्षमा मांगने के लिए गया तो जनरल क्या हो गया, बहुत गुस्से में आ गया। और जैसे ही उसने देखा कि शेरविकॉफ फिर से उससे क्षमा मांग रहा है, कुछ बोल रहा है, तो वो बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा गया, इरिटेटेड हो गया और उसने क्या बोला, उसने उसको बोला कि तुम बाहर चले जाओ। तो जनरल का ऐसा रूखापन युक्त जो व्यवहार था, उसने क्या किया, शेरविकॉफ को बहुत बड़ा सदमा लगा और वो मर गया। क्वेश्चन नंबर 3, राइट डाउन सम ट्रेट्स ऑफ शेरविकॉफ्स कैरेक्टर इन योर वर्ड। शेरविकॉफ का जो चरित्र था उसके बारे में अपने शब्दों में वर्णन करो। शेरविकॉफ कैसा था उसके बारे में आप वर्णन कीजिए। तो आपको सबको बहुत अच्छे से मालूम है, तो आंसर देखें। शेरविकॉफ वॉज अ सिंपल बट फूलिश पर्सन। He worried about small things. When once the general did not mind his sneezing, he should not have gone to him 3 times. He was a fearful and suspicious person. अब क्या है, शेरविकॉफ जो था वो एक सिंपल, बहुत साधारण था, बट फूलिश यानी मूर्ख व्यक्ति था। वो बहुत छोटी छोटी चीजों पर भी चिंता करने लगता था। जब जनरल ने उसकी छींक वाली प्रतिक्रिया पर कोई ज्यादा ध्यान नहीं दिया, कुछ नहीं समझा, उसने बिल्कुल एक नॉर्मल थिंग समझ ली, लेकिन फिर भी वो बार बार उसके पास क्षमा मांगने जाता रहा। तो कैसा था, ये गलत बात थी कि एक बार जब जनरल को उसने बात कर ली तो उसको समझ जाना था, लेकिन बार बार उसी बार में वो चिंतित रहने लगा। He was a fearful and suspicious person. वो कैसा था, एक डरपोक टाइप का, डरा हुआ और शंकालु स्वभाव जैसा व्यक्ति था शेरविकॉफ। तो बच्चों, ये थे हमारे क्वेश्चन आंसर, और इन क्वेश्चन आंसर को आप बहुत अच्छे से अपनी नोटबुक में नोट करिए, लर्न करिए, याद करते रहिए। और अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है बच्चों, थैंक यू।